तो आज का वीडियो बनाने का मेरा मकसद ये है कि मेरा कच्चा घर का आदमी लोग रास्ता बहुत पजलिंग होता है। तो ये देखो, ये बागे तिनाली है, ये बागे तिनाली देख रहा होगा। और यह कंप्यूटर कोचिंग है। उसके बाद ओ हमें तवा कामिन कॉम्प्लेक्स देख सकते हैं। तो साइड में होने से आर्ट कटिंग किया था पहाड़। तो मैं आपको रास्ता को दिखाऊंगा कि कहाँ से जाता है। तो वो है तेल डिपो बागे तिनाली का। तो चलो, ये है तवा कामिन कॉम्प्लेक्स, वो पेट्रोल पंप। तो अभी हम न्यू दिल्ली का रास्ता से आ रहे हैं। ये है पेट्रोल पंप। तो चलो जल्दी जल्दी चलते हैं, बिना कट के हुए हम वीडियो को दिखाऊंगा। तो ऐसे जा रहे हैं। तो यहाँ पर कॉम्प्लेक्स भी है। तो वहाँ से मोड़ है, तो मैं सिग्नल दे देता हूँ, आप देख सकते हैं। राइट टर्न करना है। तो अभी राइट टर्न करके हम लोग यहाँ से वापस पीछे तरफ जा रहे हैं। तो ये देखो राइट टर्न हो गया है, ये देखो। तो यहाँ से हम जाते हुए वो देखो यहाँ पर कॉम्प्लेक्स, उसका थोड़ा आगे जा रहे हैं। तो यहाँ से है वो देखो बागे तिनाली पेट्रोल पंप। बागे तिनाली में एक ही पेट्रोल पंप है, उसके बाद तवा कामिन कॉम्प्लेक्स। तो यहाँ से हम लोग लेफ्ट जाता है। लेफ्ट में आप देख सकते हैं वेलकम लेकी खोतो विलेज लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। ये देखो, तो यहाँ से नीचे डायरेक्ट जाना है। तो देखो, वेलकम टू लेकी खोतो गेट क्रॉस हुआ। तो यहाँ से एकदम सीधा जाना है, कोई लेफ्ट राइट करना जरूरी नहीं है, एकदम सीधा जाना है। देखो तो यहाँ से स्लाइड लेफ्ट। यहाँ से तवा कामिन हापा शुरू होता है। तो ये तवा कामिन, वेलकम टू कामिन हापा। तो यहाँ से हम लोग सीधा होके जाना है, लेनपुर है ये देखो सीधा। रास्ता होके जाना है, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। यहाँ से सीधा जाना है। तो यहाँ से एक हल्का सा टर्न है, हल्का तो नहीं है, थोड़ा कर्व भी है, राइट टर्न। तो ये देखो राइट, फिर से यहाँ से लेफ्ट। तो ये आ गया। तो ये रहा, यहाँ थोड़ा कच्चा रास्ता मिल जाता है, जो कि इसका भी काम स्टार्ट होगा कुछ दिनों का बाद। तो वो देख सकते हैं। तो यहाँ से राइट जा सकता है। ये दुकान जो केयर टेकर का है, मियाँ ये मुसलमान लिए। तो यहाँ पे राइट ले लेते हैं, राइट लेके
और एक बार लेफ्ट। तो ये रहा कच्चा घर, पहुंच गए हम लोग। तो ये देख सकते हैं केयर टेकर का घर इधर है, और ये रहा कच्चा घर। तो ये है कच्चा घर, पूरा कच्चा घर ही कच्चा घर है। तो आपको मैं अभी नाम के दिखाता हूँ रूम को, देखिए। तो यहाँ से अभी जैसे एंट्री हुआ, ये केयर टेकर का रूम है। तो ये रहा कच्चा घर, ये पूरा कच्चा घर है। तो एक दो रूम दिखाता हूँ। अभी फ़िलहाल तो पूरा भर्ती हो गया है, तो ये रूम को दिखाते हैं। मोहन दरवाज़ा खोलो। तो चलो, रूम कैसे है ये देखो। एक लोहा का वाला बिस्तर मिलेगा, और ये किचन है। किचन मतलब आपको एक टेबल भी मिला जाएगा। तो ये है, ऊपर में सीलिंग है, देख सकते हैं। हाँ, तो ये है जगह। और दूसरा रूम में दिखाऊंगा। मोहन उसको खोलो, जो रूम खाली है उसको दिखाएगा। ये देखो। तो यहाँ में भी ऐसे ही है। यहाँ का बिस्तर जो अंदर लगाया गया है। किचन भी बहुत प्यारा है। तो ये ऊपर में भी सीलिंग है। तो यहाँ में भी रूम है। तो इसका बाथरूम को देखते हैं। बाथरूम यहाँ से जाना पड़ता है, यहाँ से होके। नल का भी दिया हुआ है, 2 नल है। चलो मोहन, पानी खोल के दिखाओ तो। पूरा खोलो, हाँ पूरा खोलो, और उसको भी खोल के दिखाओ। पानी तो बहुत ही बढ़िया है, आप देख सकते हैं। ये देखो, होगा, बंद कर दो। पानी बचाना है हमेशा, बंद कर दो। ठीक है, अभी बाथरूम की ओर ले जाता है। ये है 3 टॉयलेट रूम है, 2 बाथरूम है। ये देखो, अंदर तो हमने दिखेगा। ये देखो, 1 2 3, और ये बाथरूम है। बाथरूम में बहुत बड़ा है, ये देखो। और ये है पीछे का जगह। फिर से हम लेके चलते हैं लास्ट लुक्स। तो आप देख लिया होगा, ये जगह तो पहले देख चुका है। ये देखो, तो ये देखो गोरा, ये कच्चा घर का रेंट ओनर का गोरा है। वो उधर भी है, सेल्फी ले सकते हैं। और ये रहा कच्चा घर, और रहा बाथरूम। ये पीछे से है।